आज हम लोग इस वीडियो में सुनेंगे कुछ ऐसे बर्ड्स की खतरनाक आवाज जो आप लोग सुन के हैरान हो जाओगे। नंबर 1, हॉर्न स्क्रीमर। और ये बर्ड कोलंबिया, वेनेजुएला, बोलिविया, पेरू, इक्वेडर में पाया जाता है। और आप लोग को इसकी आवाज सुन के ऐसा लगेगा कि ये गाड़ी के हॉर्न की आवाज है। नंबर 2, विलो टामागन। ये बर्ड अमेरिका, यूरोप, एशिया में पाया जाता है। ये बर्ड दिखने में तो सुंदर है बट इसकी आवाज कुछ अजीब सी है। नंबर 3, रेड टेल हॉक। ये बर्ड कनाडा, मेक्सिको, अमेरिका में पाया जाता है। इस बर्ड की आवाज इतनी खतरनाक होती है कि आप लोग के कान फट जाएंगे सुनकर। नंबर 4, पफिन बर्ड। ये बर्ड आइलैंड, नॉर्वे, कनाडा, यूके में पाया जाता है।